ना तो ये पोहा है ना ये भेल है, ये है कर्नाटका का झटपट स्नैक जिसका नाम है सुशिला। इसका मेन इंग्रेडिएंट है कुरमुरा। थोड़े से तेल में डालना है हींग, कड़ी पत्ता और पीनट्स। इसे अच्छे से रोस्ट कर ले। इसमें डालेंगे थोड़ा सा प्याज, हरी मिर्च, नमक और हल्दी। 2 मिनट के लिए इसे कुक करें। अब कुरमुरा को हमें डालना है पानी में। इसे तुरंत पानी में डाल के निकाल लें। भीगे कुरमुरा को डाल लें प्याज वाले मिक्सचर में। थोड़ा धनिया डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर ले। स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक और खूब सारा नींबू डाल लें। हल्का सा गुड़ या फिर चीनी डालें एंड एंजॉय।